नुस्खे देसी चैनल में आपका स्वागत है। छींक सभी लोगों को आती है। अगर आपको एक या दो छींक आती है तो सामान्य मानी जाती है, लेकिन अगर छींक बार बार आने लगे या लगातार छींक आने लगे तो यह परेशानी बन जाती है। बार बार छींक आने से व्यक्ति परेशान एवं चिड़चिड़ा हो जाता है। छींक के कारण कई लोगों को सिर में दर्द भी होने लगता है। अगर आप भी लगातार छींक आने से परेशान हैं, छींक रोकने का घरेलू उपचार भी कर सकते हैं। आयुर्वेद के अनुसार छींक आना कई बीमारियों के लक्षण भी हो सकते हैं। छींक द्वारा नाक व गले के अंदर से दूषित पदार्थ बाहर निकलता है। यह शरीर को एलर्जी से बचाने की स्वाभाविक प्रक्रिया है, लेकिन अगर किसी व्यक्ति को बहुत जल्दी छींक आती है तो यह व्यक्ति की रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी को दर्शाता है। इसलिए आप छींक से जुड़ी सभी जानकारी जान लें, ताकि ऐसी परेशानी आने पर घरेलू उपचार कर अपने आप को स्वस्थ बना सकें। अदरक से छींक की समस्या का इलाज। 1 चम्मच अदरक का रस लें। इसमें आधा चम्मच गुड़ मिलाकर दिन में 2 बार खाएं। यह छींक की समस्या से राहत दिलाता है। दालचीनी का प्रयोग कर छींक की समस्या का इलाज। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच दालचीनी पाउडर मिलाकर पिए। यह छींक से आराम दिलाता है। लगातार छींक आने पर हींग से फायदा। लगातार छींक आने पर थोड़ी सी हींग ले, इसकी गंध को सूंघे। यह उपाय आपको बार बार छींक आने की समस्या से राहत पहुंचाता है। बार बार छींक आने पर पुदीना का प्रयोग। उबलते हुए पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डाल दे और इसका भाप ले। यह उपाय छींक की समस्या में बहुत फायदा पहुंचाता है। लगातार छींक आने पर अजवाइन से लाभ। 1 गिलास पानी में 1 चम्मच अजवाइन डालकर उबालें। गुनगुना होने पर छान ले और इसमें शहद मिलाकर पिए। 10 ग्राम अजवाइन और 40 ग्राम पुराने गुड़ को 450 मिली पानी में उबालें। जब आधा पानी रह जाए तो पानी को ठंडा होने पर पी लें। इसके बाद हवा रहित स्थान पर आराम करें। हल्दी के सेवन से छींक की परेशानी का इलाज। हल्दी में एलर्जी से राहत दिलाने की क्षमता होती है। भोजन में हल्दी का प्रयोग अवश्य करें। इसके साथ ही दूध में हल्दी डालकर पिए। बार बार छींक आने पर नींबू का उपाय फायदेमंद। 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच शहद और आधा नींबू का रस मिलाकर पिए। यह उपाय लगातार छींक आने की समस्या में लाभ पहुंचाता है। छींक आने से परेशान है तो करें लहसुन का प्रयोग। लहसुन की 3-4 कली को पीसकर 1 गिलास पानी में उबालें। इस पानी को छानकर गुनगुना करके दिन में 2 बार पिए। यह थे बार बार छींक आने की समस्या के लिए आसान और घरेलू उपाय। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी तो हमें फेसबुक पर लाइक व फॉलो करें। यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल को प्रेस करें। अगली बार हम फिर से नए देसी नुस्खे के साथ होंगे आपके सामने। तब तक हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।